तो गाइस, मेरा नाम है ऋतिक। आज है डे 1 हमारी बुलेट रिस्टोरेशन का। आपको मैं अपनी बुलेट दिखा लेता हूँ। अभी हमारी बुलेट पूरी खुल चुकी हुई है। और गाइस, ये हमारी बुलेट इलेक्ट्रा 2014 मॉडल है। ये इसका कुछ दिनों पहले मेरे से एक्सीडेंट हुआ था और अब मैंने इसको खोल दिया हुआ है और अब बाइक का काम चल रहा है थोड़ा ज़ोरों शोरों से। किडिंग यार, मजाक कर रहा हूँ। अभी मेरी खुद की हालत थोड़ी ख़राब चल रही है बिकॉज़ हमने कुछ बढ़िया तरीके की ड्राइविंग की हुई है तभी। बाकी तो एक यहाँ पर डैमेज हुआ है और ये तो डैमेज हुआ ही है हमारी बाइक में। पर जो साइड के टोल टप्पे हैं, हम डेंटर के बाद छोड़ आए हैं। बात कर दी हमने कि भाई ऐसा ऐसा काम करना है और आपको दिखाते हैं व्लॉग में कि क्या क्या होता है हमारे बाइक के रिस्टोरेशन में। चुगनी तो नहीं है जैसी कैसी?